साढ़े को लोग इंसाफ लैन ले आते तो असी कुट खाई जाने साढ़े छत्तर पई जाते पुलिस वाले सानू नंगा कर कर वीडियो बनाएंगे तो फिर साडा असी लोगों को की इंसाफ दवा सकते। 353 की एफ आई आर के सिद्धू साहब की रिकवरी करनी होंगी है जिहड़ा उन्हें कुट के वो माउथ के प्राइवेट पार्ट के बोतल तक दी गई। ਲੋ ਕੱਲੇ ਵਕੀਲਾਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਆਮ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਵੀ ਹੱਥ ਪਾਉਣਾ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਅਣਮਨੁੱਖੀ ਵਿਹਾਰ ਕਰਨਾ ਗਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜੂ ਫਿਰ 100% ਪਤਾ ਲੱਗੂਗਾ ਜੀ ਨਾ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜੂ ਤੇ ਵਕਾਲਤ ਛੱਡ ਦੇਾਂਗੇ ਸਾਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਨਾ ਵੀ ਇਹ ਛੱਤਰ ਖਾ ਕੇ ਨੰਗੇ ਹੋ ਕੇ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾ ਕੇ ਵਕਾਲਤਾਂ ਕਰਨੀਆਂ ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਕਰਦੇ ਫਿਰ ਛੱਡ ਕੇ ਹੋਰ ਕੋਈ ਕੰਮ ਕਰ ਲਵਾਂ ਜੇ ਵਰਦੀ ਪਾ ਲਈ ਤੇ ਫਿਰ ਕਿੱਡੀ ਖਾਸ ਗੱਲ ਹੋਊਗੀ ਅਸੀਂ ਵੀ ਤਾਂ ਵਰਦੀ ਐਡਵੋਕੇਟ ਦੀ ਪਾਈ ਆ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਿੰਡਾਂ 'ਚ ਡਰਾਉਂਦੇ ਧਮਕਾਉਂਦੇ ਹਵਾ ਕਰਦੇ ਨਹੀਂ ਫਿਰਦੇ ਇਹ ਤਾਂ ਹੰਕਾਰ ਹੀ ਬਹੁਤ ਫਿਰਦੇ ਆ ਬਾਈ। ਵੀਡੀਓ ਪਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਜੀ ਪੁਲਿਸ ਨਸ਼ਿਆਂ 'ਤੇ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੀ ਸੀ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਮੋਰਾਲ ਡਾਊਨ ਹੁੰਦਾ ਪੁਲਿਸ ਦਾ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਫਿਰ ਅਫਸਰ ਕੰਮ ਕਿਵੇਂ ਕਰਨਗੇ। ਵਕੀਲ ਨਸ਼ਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ ਜਦੋਂ ਉਹਨੇ ਇਹ ਦੱਸਿਆ ਵੀ ਮੈਂ ਵਕੀਲ ਹਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਲਿਆਓ ਇਹਦੀ ਵਕੀਲਪਣਾ ਕੱਢ ਕੇ ਇਹ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਿਰਫ ਹੰਕਾਰ ਅਤੇ ਇਹ ਰਾਤ ਨੂੰ ਰੱਜੇ ਹੋਏ ਸੀਗੇ ਰੱਜੇ ਹੋਏ ਖਰੀ ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਅੱਜ ਹਰਿਆਣਾ ਵੀ ਬੰਦ ਆ ਬਾਰ ਕੌਂਸਲ ਆਫ ਪੰਜਾਬ ਐਂਡ ਹਰਿਆਣਾ ਦੇ ਸੱਦੇ 'ਤੇ ਹਰਿਆਣੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੰਮ ਬੰਦ ਆ। ਫਿਰ ਤਾਂ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਸਟੇਜ 'ਤੇ ਵੀ ਭਰੋਸਾ ਨਹੀਂ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਨੇ ਕਹਿਣਾ ਜੱਜ ਨੂੰ ਠੋਠਾ ਦਿਖਾ ਦਿਆ ਕਰਨਗੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਤਾਂ ਜੱਜ ਨੂੰ ਐਂ ਕਹਿਤਾ ਵੀ ਤੂੰ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਜੱਜ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਆਰਡਰ ਕਰੀ ਜਾਓ ਅਸੀਂ ਪਰਚਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਸਾਡੇ ਮਾਣਯੋਗ ਕੈਬਨਿਟ ਮੰਤਰੀ ਹਰਪਾਲ ਸਿੰਘ ਚੀਮਾ ਉਹ ਵੀ ਐਡਵੋਕੇਟ ਨੇ ਗੋਲਡੀ ਕੰਬੋਜ MLA ਉਹ ਵੀ ਐਡਵੋਕੇਟ ਨੇ ਫਿਰੋਜ਼ਪੁਰ ਤੋਂ MLA ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਐਡਵੋਕੇਟ ਨੇ ਹਰਜੋਤ ਸਿੰਘ ਬੈਂਸ ਸਾਡੇ ਕਾਨੂੰਨ ਮੰਤਰੀ ਉਹ ਵੀ ਐਡਵੋਕੇਟ ਨੇ ਯਾਰ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਸਾਡੀ ਸੁਣ ਲਓ। ਸਾਡੇ ਚੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕੇਸ ਲੜਦੇ ਗਏ ਆ ਜੇ ਤੁਸੀਂ MLA ਬਣ ਗਏ ਤੇ ਆ ਤਾਂ ਨਾ ਕਰੋ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹੱਕ ਆ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਖੜਨ ਦਾ। ਕੀ ਪਤਾ ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ ਕੱਲ ਨੂੰ ਮੰਤਰੀ ਨਾ ਰਹੇ ਤੇ ਹੋ ਸਕਦਾ ਜਿਵੇਂ ਅਰੁਣ ਜੇਤਲੀ ਜੀ ਵਰਗੇ ਕਰਦੇ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਫੇਰ ਵਕਾਲਤ ਕਰੋ ਆਪਦੀ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਖੜੋ ਨਾ। ਕੁਝ ਬੰਦੇ ਹੁਣ ਇਹ ਵੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਕਿ ਐਂ ਕਿਵੇਂ ਹੋਈ ਯਾਰ ਅੱਜ ਦੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੁਲਿਸ ਐਂ ਕਿਵੇਂ ਕਰ ਸਕਦੀ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਨੰਗਾ ਕਰਨ ਵਾਲੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਜੇ ਇਹ ਕਿਵੇਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਐਵੇਂ ਬਣਾਈਆਂ ਗੱਲਾਂ ਆਪਦੀ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਕੌਣ ਕਰਾਊਗਾ ਕੋਈ ਕਹੂਗਾ ਵੀ ਮੇਰੇ ਮਾਊਥ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਦਾਂ ਕੀਤਾ ਜਾਂ ਮੇਰੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਪਾਰਟ 'ਚ ਬੋਤਲ ਪਾਈ। ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਸਿੱਧਮ ਸਿੱਧਾ ਇਹ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਅਸਤੀਫੇ ਦੇ ਦਿਆਂਗੇ ਪਰ ਅਸੀਂ ਪਰਚਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆਪਦੇ ਪੁਲਿਸ ਮੁਲਾਜ਼ਮਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ। ਅਕਸਰ ਪਿੰਡਾਂ 'ਚ ਕਹਿੰਦੇ ਆਜਤ ਨੂੰ ਅਦਾਲਤ ਦੇਖ ਲੂੰਗਾ ਅਤੇ ਜੇ ਹੁਣ ਅਦਾਲਤ ਦੇ ਹੁਕਮ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਕੀ ਕਰਾਂਗੇ ਫਿਰ ਤਾਂ ਹਫੜਾ ਤਬੜੀ ਉਹ ਦੂਜੇ ਕੰਟਰੀਆਂ ਨੂੰ ਹੋ ਜੂ ਬ੍ਰੈਡ ਖੋ ਕੋ ਭੱਜਿਆ ਕਰਨਗੇ ਜੇ ਇਹ ਜੁਡੀਸ਼ਰੀ ਦੇ ਧੱਜੀਆਂ ਉੱਡੀਆਂ। ਅਤੇ ਇਹ ਨਾ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਮਤਲਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਖਸ਼ੂਗੀ ਜਾਂ ਰਾਂਸ਼ਾ ਨਹੀਂ? ਦੇਖੋ ਜਦੋਂ ਬੰਦਾ ਜਿਹੋ ਜਿਹੇ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨ 'ਚ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਅਸੀਂ ਘਰੇ ਕਹਿ ਕੇ ਆਏ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਜੇ ਅਸੀਂ ਨਾ ਆਏ ਤਾਂ ਆਟੇ 'ਚ ਪਾਣੀ ਨਾ ਪਾਇਓ ਸਾਡਾ। ਕਿਸੇ ਵੀ ਵਕੀਲ ਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਮੇਰਾ ਵੀ ਨੁਕਸਾਨ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਇਹ ਕੋਈ ਬਾਹਲੀ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਪਰ ਗੁਰਬਾਣੀ ਕਹਿੰਦੀ ਆ ਮਰਨ ਲਿਖਾਏ ਮੰਡਲ ਮੇ ਆਏ ਫਿਰ ਜੋ ਹੋਣਾ ਦੇਖੀ ਜਾਊਗਾ ਭਰਾਵਾਂ ਨਾਲ ਤਾਂ ਖੜਨਾ ਹੀ ਹੋਇਆ ਨਾ। ਸ਼੍ਰੀ ਮੁਕਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਵਿਖੇ ਇੱਕ ਵਕੀਲ ਨਾਲ CA ਸਟਾਫ ਵਿੱਚ ਵਾਪਰੀ ਘਟਨਾ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਸਮੇਤ ਬਾਰ ਕੌਂਸਲ ਪੰਜਾਬ ਐਂਡ ਹਰਿਆਣਾ ਹਾਈ ਕੋਰਟ ਅਤੇ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀਆਂ ਸਬ ਡਿਵੀਜ਼ਨਾਂ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਵਕੀਲ ਭਾਈਚਾਰਾ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਅਦਾਲਤਾਂ ਨੇ ਉੱਥੇ ਸਾਰੇ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅੱਜ ਸਟ੍ਰਾਈਕ ਹੈ ਹੜਤਾਲ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਅਤੇ ਵਕੀਲ ਧਰਨੇ 'ਤੇ ਬੈਠੇ ਨੇ। ਮੰਗ ਇਹੀ ਹੈ ਬੇਸ਼ੱਕ FIR ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਅਤੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਬਾਰ ਕੌਂਸਲ ਪੰਜਾਬ ਨੇ ਰੱਖੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲਗਾਤਾਰ ਜਿਹੜਾ ਧਰਨਾ ਜਾਰੀ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਹਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਬਰਾੜ ਨੇ ਬਾਘਾ ਪੁਰਾਣਾ ਦੇ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਬਾਰ ਐਸੋਸੀਏਸ਼ਨ ਉਹਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਨੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਕੀ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਸਾਰਾ ਮਾਮਲਾ ਹੋਇਆ FIR ਹੋ ਗਈ ਫਿਰ ਵੀ ਸਟ੍ਰਾਈਕ ਕਿਉਂ ਫਿਰ ਵੀ ਕਿਉਂ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਵੀ ਹਾਲੇ ਵੀ ਕੋਈ ਇਨਸਾਫ ਦੀ ਕੋਈ ਦੂਰੀ ਤਾਂ ਇਨਸਾਫ ਜਾਂ ਕੀ ਗੱਲ ਕਮੀ ਕੀ ਰਹਿ ਰਹੀ ਹੈ? ਸਿੱਧੂ ਸਾਹਿਬ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਰੋਤਿਆਂ ਨੂੰ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਜੋ ਜਿਹੜੀ FIR ਹੋਈ ਹੈ ਨਾ ਜੀ FIR ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਲੇਟ ਨਾਈਟ ਹੋਈ ਆ ਗਈ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਅਸੀਂ ਆਪਦਾ ਧਰਨਾ ਸਭ ਕੁਛ ਪਲੈਨ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਸੀ। ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਇਹ ਆ ਵੀ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਇੱਕ ਵੀ ਦੋਸ਼ੀ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀ ਨਹੀਂ ਹੋਈਗੀ ਪਲੱਸ ਜਿਹੜਾ ਮਾਣਯੋਗ ਕੋਰਟ ਦੇ ਹੁਕਮਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਟਿੱਚ ਸਮਝਿਆ ਗਿਆ। ਦੋ ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ CGM ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਆਰਡਰ ਕੀਤੇ ਨੂੰ FIR ਦੇ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਸਿੱਧਮ ਸਿੱਧਾ ਇਹ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਅਸਤੀਫੇ ਦੇ ਦਿਆਂਗੇ ਪਰ ਅਸੀਂ
परचा नहीं कर सकते आपके पुलिस मुलाजमान के खिलाफ। इस करके सानू धरने पर बहना पिया कि जे जुडिशरी आ जे जुडिशरी की होंद जुडिशरी ही चैलेंज कर दिता गया तो साडा की फायदा है। साढ़े को इंसाफ लैन ले आते तो असी कुट खाई जाने साढ़े छत्तर पई जाते पुलिस वाले सानू नंगा कर कर वीडियो बनाएंगे तो फिर साडा असी लोगों की इंसाफ दवा सकते हैं। इस करके जिहड़ा धरने पर बैठे हाँ अणमिथे समय लिए बैठे हाँ जिन्ना चिर माणयोग एस एस पी साहब मुक्तसर दोषियों को गिरफ्तार नहीं कराते उन्ना टाइम यह धरना नहीं चक्या जाऊगा। पंजाब की पंजाब के नाल नाल अज हरियाणा भी बंद आ बार कौंसल ऑफ पंजाब एंड हरियाणा के सद्दे ते हरियाणे दे विच भी काम बंद आ जी सर। एक गल यह है भी हुण कई लोगों तो वीडियो कई लोग वीडियो पा रहे हैं हालांकि वकील भाईचारे वालों असी उत्थे देखे इल्जाम है कि पवाइया जा रही हैं क्योंकि वीडियो पा रहे हैं कि जी पुलिस नशा तो बहुत सोहना काम कर रही थी ये मोराल डाउन हों पुलिस का ये फिर अफसर काम किमें करनगे। वकील नशा थोड़ो कर रहा सीगा ना तो वकील तो नशा फड़िया गया असी तो खुद नशे के खिलाफ लहर चलाई हुई है। असी तो इतों तक कि असी तो आपके वकीलों भी कहा हुआ भी आपां दा हिस्सा आपां जे पंजाब सेफ नहीं तो फिर आपां केड़ा सेफ हाँ। वकीलों के बच्चे भी पंजाब च आउंदे हैगे असी तो खुद क्या होया कि जेडे नशे करते इन्हां दी बेल ना करवाई जाए तुसीं इन्हां दे कौंसल ना होवो पर वकील तो नशा थोड़ा ना फड़िया गया जेड़ा पुलिस दा मोराल डाउन हो गया। वकील के खिलाफ तो एफ आई आर ही 353 की दिती इन्होंने भी पुलिस की ड्यूटी के विघन पाया 353 की एफ आई आर सिद्धू साहब की रिकवरी करनी होंदी आ जेड़ा उन्हों कुट के उहदे माउथ दे विच उहदे प्राइवेट पार्ट दे विच बोतल तक दी गई ये वो काला दौर याद करवाया जा रहा। असी पहला निके होंदे ने सुनिया तो सीगा भी जी ऐ हुंदा रहा सानू कलाइंट भी दस दिंदे भी मेरे नाल पुलिस ने ऐ टॉर्चर किया कई बार सानू कलाइंट की कहानी तो यकीन नहीं सी आउंदा हुंदा भी यार ऐ पुलिस वाले मुलाजम आ पढ़े लिखे बंदे ऐ किवें कर सकदे आ पर आ घटना ने सानू मजबूर करता भी बिल्कुल ये कर सकदे आ जे एक वकील नाल ऐ कर सकदे आ भी बिना फालतू तो वह बेचारा गड्डी लैके दो जने आ वो गड्डी लैके वो शहर में जा रहे आ रास्ते च उन्होंने कहे कमेटी ने रोक लिया कमेटी नाल तो उन्होंने कोई मसला ही नहीं होया ये तो आके इन्हों का सिर्फ हंकार आ जो उन्हें यह दस्या भी मैं वकील हाँ कहते लियाओ यदि वकीलपना कढ गए ये तो इन्हों का सिर्फ हंकार तो ये रात को रजे हुए सके रजे हुए खरी करते होर कोई चक्कर नहीं है ना कोई मोरल डाउन हो रहा ना कोई नशे च वकील ऑब्सटेकल पैदा कर रहे वकील तो नाल आ गए वकील तो कहते तुम कहो असी सारे मता पाने कि असी नशेड़ियों की बेल ही नहीं करवाते गे ये कोई ये आपदे वल्लों इन्होंने हुण जाण के जिहड़ा एक नैरेटिव सरजना हुंदा लोकां च बचण दे मारिआं ने वो ये आपदे बंदे वल्लों वीडियो वीडियो पा दिंदे होणगे कोई इशू नहीं। एक गल है जिवें तुसीं कहा भी सानूं भी यकीन नहीं हुंदा सी जदों कोई कलाइंट आके तुहानूं दसदा सीगा जदों ये वापरी मतलब एक कुछ बंदे हुण ये भी कह रहे हो कि आए किवें हो यार अज दे जमाने दे विच पुलिस आए किवें कर सकदी इस तरीके नाल नंगा करन वालियां गल्लां ये किवें हो सकदा ते एवें बणाईआं गल्लां आ भाई जी। पहली गल तां असीं पुलिस दे नाल ही रहिंदे आ सारा दिन सानू चंगी तरह पता पुलिस का वर्किंग स्टाइल की है तो आम एफ आई आर नहीं देखते दे भी फलाने उत्थों पुलिस तो जी दोषी फड़िया ये सज्जी जेब के बच्चे पिस्टल पाया सी ये खब्बी जेब च पाया सी किनू नहीं पता तुहानू भी सबनू पता है ना सानू वो वकील नू की निजी रंजिश आ गई वो भी जिहड़ा वो ये कहूगा आपकी बेइज्जती कौन कराऊगा कोई कहूगा भी मेरे माउथ दे विच इदां कीता जां मेरे इन्होंने प्राइवेट पार्ट च बोतल पाई कोई क्यों आपकी बेइज्जती कराऊगा बेचारा इस दे विच उहनू की उहदी की रंजिश सीगी पुलिस वालियां नाल। पर असीं सुणिया भी एक इंस्पैक्टर आ उहनां चों ज़्यादा चंभलिया विआ वो पहलां भी इहो जिहे काम कर चुका वह नाम नहीं मैनूं पता कौन आ वो भी पहलां भी वो एक दो तो माफ़ी मूफ़ी मंगा गया वो फिर उन्हां नूं मूँह पै जांदा हैगा। इस करके अं तो यह कहने भी कार्रवाई जी की जाए अदरवाइज तो यह सीधा सीधा इन्होंने जुडिशरी हाथ पा लिया हूँ तो जुडिशरी हाथ पा लिया उही रहेगी सी जुडिशरी हाथ पा लिया इन्होंने फिर तो कहने जज तो भी नहीं डरना कल किसी ने किसी ने कोर्ट तो नहीं डरना भी कर दी हूँ असी कह दें बंदे भी तो स्टे लेके दें स्टे लै दें चलो पार्टी खुश हो जाती है बंदे रुक जाते हैं स्टे वाले फिर तो कल कहने स्टे पर भी भरोसा नहीं करना अगले ने कहना जज को ठूठा दिखा दिया करे इन्होंने तो जज को ऐ कहता भी तू जो मर्जी जज साहब तुम जो मर्जी ऑर्डर करी जाओ असी परचा नहीं कर देंगे तो सानू अज मजबूर होकर बहना पै रहा। मतलब हालांकि जो कोर्ट के आर्डर है मतलब कोई बंदा जो समस्या से फस जाता किसी भी तरीके की जां किसी बंदे नू कहना होवे उदों कहिंदा कि मैं हुण तैनू कोर्ट च देखूंगा मतलब जे हुण पुलिस तो बंदा पीड़ित हो जाए तो तुसीं जिवें कह रहे हो कि दो दो दिन जज दे हुक्मां नू ही पालना ना कीती जावे तो फिर बंदा बंदे नू देखू कित्थे बंदे नू सवाल कित्थे करू न्याय कित्थों लऊगा। बिल्कुल जी अक्सर आपां पिंडां च रहण वाले हां असीं भी पिंडां दे रहण वाले हां जिमीदारां असीं चलो वकील बणे हां तो इहदा मतलब बैकग्राउंड ते साडी होई है ना अक्सर पिंडां च कहिंदे आ जा तैनू अदालत देख लूँगा तो जे हुण अदालत दे हुक्म नहीं मनदे तो फिर की करांगे
फिर तो सरकार नू चाहिए कि जो जुडिशरी का डर खत्म हो गया ना लोगों के फिर तो लोगों ने उही अराजकता फैल जूगी जे जुडिशरी ही मनणों हट जाएंगे फिर तो हफड़ा तबड़ी वो दूजे कंट्रियां वगों हो जू ब्रैड खो खो भज्जा करनगे जे जुडिशरी दे धज्जियां उड़ीआं जुडिशरी के हुक्मां की पालना करना तो साडा फर्ज है ना हर वकील उहदी पालना करदा सी आपदे क्लाइंटां नूं कहिंदे तेरे खिलाफ़ आ ऑर्डर आ गया हुण तू आ काम ना करी नहीं तेनूं तू अंदर जावेंगा ये तो कहिंदे अजे तां जज नूं ही नहीं मंनदे अजे तां कोर्ट दा ऑर्डर ही नहीं मंनदे दो दो दिन हो गए असीं परचा ही नहीं करदे राज जो प्रेशर बिल्ड होया मानयोग बार कौंसल ने इनिशिएटिव लिया हाई कोर्ट बार साढ़े नाल खड़ी है फिर कितने जाके लेट नाइट परचा दर्ज किया भी एक डीएसपी कढ़िया जिहड़ा शरेआम धमकी दिंदे उहनूं कढ दित्ता गया डीएसपी नूं गया। अच्छा अगे की लगता मतलब उत्थे भी साड़ी कल असी गए हैं श्री मुक्तसर साहब उत्थे भी साड़ी गलबात हुई है प्रधान जी से उत्थों की देखो जी वो कहिंदे सानू लगातार धमकियां सी मतलब पुलिस वालों लगातार कोई ना कोई अफसर साढ़े घर आया रहिंदा सी की लगता है भी इस तो बाद रंजिश नहीं रखी जाऊगी जां तुहाडे जिवें तुसीं हड़ताल से बैठे हो भी मतलब वो कहिंदे हुंदे ना जट जटा दे भोलू नारायण दा इस तरीके का कहावत है भी पुलिस पुलिस को ही रहनी है चाहे इत्थे चाहे किते भी है किते इह ना कल नूं मतलब तुहानूं लगता भी तुहानूं बख्शूगी जां रंजिशां नहीं रखूगी। देखो जो बंदा जो जो प्रोफेशन च हुंदा ना असी घरे कह के आए हुन्ने आ भी जे असी ना आए तो आटे च पानी ना पायो साडा कोई वड्डी गल नहीं मैनू भी टॉर्चर कर सकदे आ कल नूं मैं अज तुहाडे सामने खड़ा है हो सकदा कल नूं ये आ जाए भी बाघा पुराने नूं कह के जां किसी होर लोकां नूं कह के मैनू किसी परचे च अलझा लिया तो फिर देखी जाओ जिहड़े अज इन्ना असी उहदे नाल खड़े आ मेरे नाल खड़ जाणगे कोई वड्डी गल नहीं जी ये कर सकदे आ किसी भी वकील का नुकसान कर सकदे आ मेरा भी नुकसान कर सकदे आ ये कोई बड़ी वड्डी गल नहीं पर गुरबाणी कहती है मरण लिखाए मंडल में आए फिर जो होना देखी जाऊगा भरावान नाल तो खड़ना ही होया ना जे जुडिशरी नहीं रहेगी जुडिशरी का तो असं दिता खाने जुडिशरी के अगे काम करके तो असं रोटी रोजी रोटी खाने जे जुडिशरी दियां धज्जियां उड़ा देंगे फिर सानू मार देन फिर की होजूगा हम की लगता है मतलब जिस तरीके दे नाल एक वकील ते हमला होया तो पूरे कल उत्थे भी गल चली वो कहिंदे भी सानू बार एसोसीएशन मुक्तसर कह श्री मुक्तसर साहब कहिंदे कि सानू अपने आप फोन आ रहे हैं बार एसोसीएशन श्री अमृतसर साहब के बठिंडा के वख-वख जगह तो बार काउंसल पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट भी दसो की अगला कदम की है मतलब एक वकील से भीड़ पई तो सारे वकील खड़ गए इनू की किवें देखा जाए। देखो ये कुदरती गल है जी जे साडे किसी भरा ते हमला हुंदा तो साडा उहदे नाल खड़ना फर्ज बनता उही वो मेरे वधिया मित्र भुपिंदर सिंह जिहड़े मुक्तसर वाले आ साडा एक ग्रुप बनिया होया असी नाल दी नाल सारयां ने उहनां नूं कहा तुसीं जो जरूरत आ सानूं दसो क्योंकि चलो जे छोटी मोटी घटना हो जाए सिद्धू साहब वो आपां मन सकते हैं भी चलो आपके पद्धर से हल कर लेंगे आ तो असी दादागिरी तो नंगा नाच ही पहली बार देखे ये मैं तो ये हैरान हाँ भी साडे चो जाके ये जे वर्दी पा ली तो फिर कि खास गल होगी असी भी तो वर्दी एडवोकेट की पाई असी तो किसी को पिंडा च डराउंदे धमकाउंदे हवा करते नहीं फिरते ये तो हंकार ही बहुत फिरते बई जी आ इन्हां दे हंकार का नतीजा सारा भी पी के रात को बंदे नूं कुटना दसो। परमिंदर झोटा लाइव होया कल जो परसों जो ये घटना वापरी तो उन्हें क्या कहता भी उत्थे जिहड़ा जिन्हां नूं डीएसपी साहब नूं बाहर किया गया संजीव गोयल है मेरे ख्याल उन्होंने वो पहला श्री मेरे पहला मानसा दे विच सी वो कहता इदू पहला पंगा पिया सी तुहाडा साडे वर्गे अनपढ़ां नाल हुण पड़ा पंगा पिया थोड़ा कि पढ़ी लिखी जमात दे नाल ते हुण तुहानूं पता लगेगा कि की सिस्टम हुंदा मतलब हुण वकीलां नाल पंगा पिया हुण पता लग जूगा भी गाहां भी पंगा हाथ पाउणा आम बंदे नूं भी मतलब कल्ले वकीलां ते नहीं आम बंदे नूं भी हाथ पाउणा इस तरीके नाल अणमनुखी विहार करना गाहां पता लग जू फिर 100% पता लगेगा जी ना पता लग जू ते वकालत छड्ड देंगे जलालत की रोटी खाण नालों तो भुखे मरी चंगे आ जे उहनां दी छित्तर खा के नंगे हो के वीडियो बनवा के वकालत करनी आ उहदे नालों होर बथेरे काम आ अक्सर खेती तो जानते ही हाँ जट्टां दे पोतां फिर खेती कर लेंगे वकालत छड़ देंगे पर जलालत करा के जलील हो के थोड़ा ना इस पेशे नूं असी करांगे एक असी डिग्निटी नूं तां तुरे फिरदे हां होर साडी कहड़ा कोई तनखाह है जे क्लाइंट आ गया ठीक है नहीं असी बैठे झाकी जांदे हांगे फिर छड़ देंगे जी वकालत ही छड़ देंगे जे सानूं लग्या ना भी ये छित्तर खा के नंगे हो के वीडियो बना के वकालतां करनियां फिर नहीं असी करदे फिर छड़ के होर कोई काम कर लवांगे। वकील नूं ला अफसर कहा जांदा हालांकि तनखाह कोई नहीं हुंदी तनखाह तो उहदी क्लाइंट ते मतलब जिहड़ा उहदी आमदन उहदे क्लाइंट ते बंदे ला अफसर कहा जांदा हुण ला अफसर भी सेफ नहीं इत्थे। देखो जी ये जिहड़ी घटना होई है ना ये एक जे आपां इनसान दे तौर ते सोचदे आ जिहड़ा उहदा वर्णन है तां शायद उह मैक ते बयान करनी ठीक नहीं है ना कोर्ट ने भी सील बंद की तुसी देखो भी वो साइकोलॉजिकली वो बंदा किवें गुजर रहा होगा किहड़ी सिचुएशन होगी आपां उहदी जगह ते इमेजिन करके देखिए उहदी फैमिली इमेजिन करके देखिए कल नूं बच्चे आ उहनां दे देखिए की इंपैक्ट पैणा इह चीज़ का ये जिहड़ी घटना बहुत ज़्यादा निंदनयोग है
जिनी इनू कह सकी उन्नी घट है। साड़ी सारे वकील भाईचारा उस मित्र दे नाल खड़ा, ठीक है। पुलिस नू जिहड़ी अदालत ने देखो कार्रवाई की ते पुलिस वो तो भी आनाकानी कर रही सी। देखो ये जिहड़ा प्रधान जी ने बिल्कुल सही किया भी रात का जिहड़ा प्रेशर बिल्टअप होया, बार कौंसल ने इनिशिएटिव लिया उत्थे, तुहाडे कोल तुसीं भी वीडियो देखे होणे आ, भी जे इदू उत्ते कुछ रह ना गया तां असीं करना की आ बहि के इत्थे। जे घट्टो घट्ट असीं आपदी रखिआ आप नहीं कर सकदे ते फिर असीं लोकां नूं कित्थों इनसाफ दवा देंगे। हुण जिहड़ा प्रधान जी ने बिल्कुल किया भी जिहड़ियां गल्लां असीं अगे पुलिस बारे सुणदे हुंदे सी भी इत्थों आए हो गया, वो वैसे यकीन च नहीं आउंदियां सी क्योंकि पढ़ते हैं भी चल यार है तो इंसान ने यह भी आएँ किमें कर सकता कोई, पर हुण तुहाडे सामने आ। तो मेरी इत्थे बार बाघा प्राणा वालों यही बेनती है साड़ी भी इस दे विच इहनू किसी एंड तक पहुँचाया जाए। कल तो यह जी कोई घटना ना यह जी पंजाब दे विच वापरे कि वकील भाईचारे नूं इत्थे बहना पवे, पुलिस के खिलाफ उन्होंने बोलना पवे, तो जिहड़ा जुडिशियल सिस्टम आ वह हाल्ट हो जाए सारा। साड़ी यही दरखास्त आ भी जिहड़ी सख्त तो सख्त कार्रवाई करके उन्होंने बंदे नूं न्याय दे कटहरे च खड़ा किया जाए। एक प्रधान जी सवाल मेरा ना, मैं किसी ने भी पूछना भुल गया, मैं हुण तुहाडे तों पुछदा भी एड्डी घटना वापर गई पूरे पंजाब दे विच हरियाणे दे विच जिहड़ी है पूरे वकील भाईचारा हड़ताल ते, सरकार वल्लों कोई बयान आया हाले तक? नहीं, फिलहाल सरकार वल्लों कोई बयान नहीं आया, पर असीं हाथ जोड़ के बेनती करांगे। साडे माणयोग कैबिनेट मंत्री हरपाल सिंह चीमा वह भी एडवोकेट ने, गोल्डी कंबोज MLA वह भी एडवोकेट ने, फिरोजपुर तो MLA ने वह भी एडवोकेट ने, हरजोत सिंह बैंस साडे कानून मंत्री वह भी एडवोकेट ने। असीं उन्हां नूं जरूर बेनती करांगे कि चलो दूजियां सरकारां अच्छा इन्ने वकील आ जिहड़े MLA जां मंत्री नहीं बने, यार तुसीं तां घट्टो घट्ट साडी सुण लो। की पता तुसी जदों कल नूं मंत्री ना रहे तो हो सकता जिवें अरुण जेतली जी अरगे करदे सी तुसी फिर वकालत करो आपदी, तुसी तां साडे नाल खड़ो ना, जे कोई होर नहीं खड़ सकदा थोड़े तो असीं एक्सपैक्ट कर रहे, साडे चों गए आ, साडे चों तुसी केस लड़दे गए आ, जे तुसी MLA बन गए तो आ तां ना करो, उन्हां दा हक आ साडे नाल खड़न दा, उन्हां दा हक आ। ये जिहड़े मैं माणयोग मंत्रियां दे नाम गणाए आ खास करके हरपाल चीमा जी दा, उन्हां नूं तां इह बेनती करदे आं वी तुसीं साडे वकील भरा दे तौर ते तुसीं इह भुल जाओ तुसीं मंत्री हो, ये दो मिनटां लई इह भुल सकदे हो मंत्री हो, तुसीं वकील पहलां हो, साडे नाल खड़ो, इहदा इह कारवाई करो। अदरवाइज़ जुडिशरी इह बहुत चिंता दा विशा, जे लोक जुडिशरी तों डरन लग गए ना तां इत्थे अराजकता फैल जूगी, तां करके अहीं बेनती करदे आं साडे नाल खड़ो। सिद्धू साहब, एक देश दे जे महान बंदियां दी गल करनी होवे, चाहे महात्मा गांधी होण, चाहे जवाहर लाल नहरू होण, चाहे डॉक्टर BR अंबेदकर होण, सारे वकील सी, सारिआं दा मतलब जिहड़े आ ओह एडवोकेट सीगे, मतलब वकील नूं इक ताकत मन्निआ जांदा, इक मतलब हर बंदा ही कहिंदा कि अरविंद केजरीवाल दी वी इक स्पीच है कि मतलब वकीलां नाल पंगा नहीं लैणा चाहीदा, मतलब एडे एडिया ताकतां एडे एडे लोग यह कह रहे हैं कि पंगा नहीं, इन्हें अंग्रेजों तक भी उन्होंने पंगा लैन तो डरते कलों गलबात, तो मतलब एक पुलिस के एक CI स्टाफ एक SP लैवल दे मतलब उन्होंने पंगा ले लिया है। देखो ये तो हुण मैं तो यह कहूँगा भी जो घट्टो घट कोई इंस्पैक्टर लैवल जां इह लैवल ते बंदा कोई सब इंस्पैक्टर ते जांदा उहदी सरकार नूं घट्टो घट पहली गल तो देयर शुड बी लॉ ग्रैजुएट, उहनूं खुद कानून का पता होवे भी की कानून है किवें विचरना, क्योंकि जिहड़ी कानून की नॉलेज आ ना ये तुहानू कंट्रोल करदी तुहाडे दिमाग नू दसदी आ भी की गलत है की सही है, पर जे इहो जे बंदे नू आपां उपर ले आवांगे तो फिर वो नतीजे थोड़े सामने आ रहे आ, ठीक है। तुसीं देखो इतिहास की, तुसीं हिस्टरी की गल की है, साडा पाकिस्तान गुआंढी देश है, एक वकील भाईचारे के अंदोलन ने सरकारी सरकार का उतों तख्ता पलट करता एक तरीके दे नाल, ठीक है। पर यह है भी साढ़े देखो जितों वकील हुंदा ना थोड़ा कोई रिश्तेदार भैन भाई वकील होवे, चार या पांच बंदे थोड़े रिश्तेदार भैन भाई वैसे ला दी उन्होंने नॉलेज लग पैंदी है भी की गलत है की सही है, रौला यही है भी साडा भाईचारा एक जागरूकता फैलाउंदा, ठीक है। इत्थे प्रधान जी ने गल की है भी जे घट्टो घट असी जागरूक हो के जे असी एक आपदे भाई नाल नहीं खड़ सकते तो फिर इत्थे बैठने का कोई फायदा नहीं, जिहड़ा अन्या वह कितें भी है किसी भी पार्ट दे विच होवे उहदे विच हमेशा ही वकील भाईचारे ने आवाज़ बुलंद की, अज तां साडा भाई वकील आ, कल नूं होर बंदे नाल भी किसी नाल हैपनिंग हो सकती है, तां भी साडे भाईचारे वल्लों एज ए मनुख, ठीक है, भी मनुखी अधिकारां दा जिहड़ा चार्टर है वो तुसीं UNO दा चार्टर है, साडा संविधान उहनूं मनदा है ते साडे संविधान दी किड्डी वधिया व्याख्या कीतियां उहदियां, पर उहदी रक्षा करनी उह जुडिशरी ने, इहदे च कोई जुडिशरी दे भी हुक्म नहीं आनाकानी करदा मन्नण तों, ते फिर इह रोस मुजहारे जायज़ है जी।
ਹੁਣ ਅੱਗੇ ਦਾ ਕੀ ਐਕਸ਼ਨ ਹੈ, ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਰਹੇਗਾ, ਕਿਵੇਂ ਮਤਲਬ ਇਸ ਮਾਮਲੇ 'ਤੇ ਅੱਜ ਹੜਤਾਲ ਖਤਮ ਹੋਣੀ ਹੈ ਜਾਂ ਅੱਗੇ ਇਹ ਚੱਲੇ? ਨਹੀਂ, ਇਹ ਫਿਲਹਾਲ ਅਸੀਂ ਮੁਕਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਬਾਰ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਹੁਕਮਾਂ ਦੀ ਉਡੀਕ ਕਰਾਂਗੇ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੀਟਿੰਗ ਚੱਲ ਰਹੀ ਆ, ਉਹ ਜੋ ਸਾਨੂੰ ਇੰਡੀਕੇਸ਼ਨ ਦੇਣਗੇ ਅਸੀਂ ਉੱਦਾਂ ਕਰਾਂਗੇ। ਪਰ ਹੋ ਸਕਦਾ ਇਹ ਹੜਤਾਲ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡਾ ਪੁਲਿਸ ਨਾਲ ਵਾਹ ਵਾਸਤਾ ਪੁਰਾਣਾ। ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਅੜੀ ਨਾ ਆਪਦੀ ਛੱਡੀ, ਅਰੈਸਟ ਨਾ ਕੀਤੇ, ਤਾਂ ਇਹ ਅੰਦੋਲਨ ਲੰਬਾ ਜਾਊਗਾ। ਪਰ ਇੱਕ ਮੈਂ ਆਪਦੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡਾ ਪੁਲਿਸ ਕੋਈ ਸਾਡੀ ਦੁਸ਼ਮਣ ਨਹੀਂ ਅਸਲ 'ਚ, ਸਿੱਧੂ ਸਾਹਿਬ ਸਾਡਾ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਯਾਰੀ ਦੋਸਤੀ ਬੜੀ ਆ, ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨਿੱਤ ਵਿਚਰਦੇ ਆ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਬੇਨਤੀ ਅਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਾਂਗੇ ਵੀ ਯਾਰ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਭਰਾ ਹੋ, ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ, ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਖਾਂਦੇ ਪੀਂਦੇ ਵੀ ਹੋ ਬਹਿ ਕੇ। ਇੰਨਾ ਸੋਹਣਾ ਆਪਣਾ ਦੇਸ਼ ਆ, ਇੰਨਾ ਸੋਹਣਾ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਸੰਵਿਧਾਨ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ, ਇਕੱਲੀ ਇਕੱਲੀ ਆਪਣੀ ਸੰਵਿਧਾਨ ਦਾ ਕਲੋਜ਼ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਆ, ਅਤੇ ਯਾਰ ਇੰਨੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਇਹ ਦੇਸ਼ ਲਿਆ। ਤੁਸੀਂ ਯਾਰ ਕਿਸੇ ਅਫਸਰਾਂ ਦੇ, ਵੱਡਿਆਂ ਦੇ, ਜਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਮਿਸਗਾਈਡ ਕਰਤਾ, ਕਿਸੇ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਬੰਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਹਿਣ 'ਤੇ ਨਾ ਕੰਮ ਕਰਿਆ ਕਰੋ। ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਹੋਣਾ ਸਿੱਧੂ ਸਾਹਿਬ ਪਿੱਛੇ ਜੇ CBI ਦੀ ਕੋਰਟ ਨੇ 2-3 ਪੁਲਿਸ ਮੁਲਾਜ਼ਮਾਂ ਨੂੰ ਸਜ਼ਾ ਕੀਤੀ ਆ ਉਮਰ ਕੈਦ ਦੀ, ਦੱਸੋ ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕੋਈ ਖੜਿਆ? ਜਿਹੜੇ ਅਫਸਰ ਨੇ ਜਾਂ ਜਿਹੜੇ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਲੀਡਰ ਨੇ ਉਸ ਸਮੇਂ ਹੁਕਮ ਕੀਤੇ ਹੋਣਗੇ, ਉਹ ਆਪਦੀਆਂ ਕੋਠੀਆਂ 'ਚ ਮਸ਼ਰੂਫ ਹੋਣਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬਾਂਹ ਫੜੀ, ਬੜਾਪਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਰੁਲਣਾ ਅਦਾਲਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਭਰਾਵੋ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਤਰੱਕੀਆਂ ਰੁਲ ਜਾਣਗੀਆਂ, ਤੁਸੀਂ ਅਸਟੈਬਲਿਸ਼ ਹੋਣਾ ਸੀ ਉਹ ਰੁਲ ਜੂਗਾ, ਤੁਸੀਂ ਯਾਰ ਨਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਹੱਥ ਬੰਨ੍ਹ ਕੇ ਬੇਨਤੀ ਆ, ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਐਵੇਂ ਕਿਸੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਢੂਏ 'ਤੇ ਚੜ੍ਹਿਆ ਕਰੋ, ਦੂਜੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ, ਸੀਨੀਅਰਾਂ ਦੇ, ਜਾਂ ਆਪਦੇ ਕਿਸੇ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਲੀਡਰਾਂ ਦੇ, ਨਾ ਐਵੇਂ ਗਲਤ ਕੰਮ ਕਰਿਆ ਕਰੋ। ਕਾਨੂੰਨ ਦੀ ਨੌਲੇਜ ਰੱਖੋ, ਵਧੀਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮਿਲੀ ਆ, ਵਰਦੀ ਮਿਲੀ ਆ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਨੌਕਰੀ ਮਿਲਦੀ ਨਹੀਂ, ਲੋਕ ਬੇਰੁਜ਼ਗਾਰ ਹੋਏ ਤੁਰੇ ਫਿਰਦੇ ਆ, ਨੌਕਰੀ ਭਾਲੀ ਨਹੀਂ ਧਿਆਉਂਦੀ। ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨੌਕਰੀ ਮਿਲੀ ਆ ਤਾਂ ਯਾਰ ਤੁਸੀਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ, ਭਗਵਾਨ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰਗੁਜ਼ਾਰ ਕਰਿਆ ਕਰੋ, ਉਹਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨੌਕਰੀ ਦਿੱਤੀ ਆ, ਆਹ ਨਾ ਐਵੇਂ ਚੱਕਵੇਂ ਕੰਮ ਕਰਿਆ ਕਰੋ। ਤਾਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ, ਬਾਘਾ ਪੁਰਾਣਾ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਮੌਜੂਦ ਹਾਂ, ਇੱਥੇ ਉਹੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਹਮਲਾ ਹੋਇਆ ਸਾਡੇ ਸਾਥੀ 'ਤੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਡਟ ਕੇ ਖੜ੍ਹੇ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਇੱਕ ਅਪੀਲ ਕੀਤੀ ਕਿ ਪੁਲਿਸ ਮੁਲਾਜ਼ਮਾਂ ਨੂੰ ਵੀ, ਇਹ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਸਾਰੇ ਪੁਲਿਸ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਮਾੜੇ ਨਹੀਂ, ਜਿਹੜੇ ਪੁਲਿਸ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਅਜਿਹਾ ਕੁਝ ਕਰਦੇ ਆ ਉਹ ਨਾ ਕਰਿਆ ਕਰੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਕੋਈ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਖੜ੍ਹਦਾ। ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ CBI ਦੇ ਕੇਸ ਦਾ ਹਵਾਲਾ ਵੀ ਦਿੱਤਾ, ਜਿਸ 'ਚ ਬੀਤੇ ਦਿਨ ਹੀ ਕੁਝ ਮੁਲਾਜ਼ਮਾਂ ਨੂੰ ਸਜ਼ਾ ਹੋਈ ਹੈ ਕਾਫੀ ਲੰਮੇ ਅਰਸੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ, ਤਾਂ ਉਸ ਵਕਤ ਕੋਈ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਖੜ੍ਹਦਾ, ਬੁਢਾਪਾ ਇੱਥੇ ਰੁਲ ਜਾਂਦਾ। ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਵੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਕੇਵਲ ਆਪਣੇ ਸਾਥੀ ਦੇ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਨਿਆਂਇਕ ਪ੍ਰਣਾਲੀ, ਜੁਡੀਸ਼ੀਅਰੀ ਦੀ ਰੱਖਿਆ ਦੇ ਲਈ ਵੀ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਕੋਰਟ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹੀ 2 ਦਿਨ ਨਹੀਂ ਪੁਲਿਸ ਵੱਲੋਂ ਮੰਨਿਆ ਗਿਆ, 3ਜੇ ਦਿਨ ਵੀ ਦਬਾਅ ਹੇਠ ਆ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਹੁਕਮ ਮੰਨਿਆ ਗਿਆ, ਜਿਸ ਕਰਕੇ ਜੇਕਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਜੇਕਰ ਅਦਾਲਤਾਂ ਹੀ ਨਾ ਰਹਿਣਗੀਆਂ, ਜੇਕਰ ਨਿਆਂ ਪ੍ਰਣਾਲੀ ਨਾ ਸਹੀ ਰਹੂਗੀ, ਇਹਦਾ ਹੀ ਹੁਕਮ ਨਾ ਮੰਨਿਆ ਜਾਊਗਾ ਤਾਂ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਰਾਜਕਤਾ ਫੈਲ ਜਾਵੇਗੀ। ਕੈਮਰਾ ਪਰਸਨ ਲਵਪ੍ਰੀਤ ਦੇ ਨਾਲ ਮਨਿੰਦਰਜੀਤ ਸਿੱਧੂ, ਲੋਕ YTV।